आज इतवार का दिन है और ये सुबह हमने एक फ़ीमेल मंगवाई थी लॉन्ग टेल की, वो आ गई है। तकरीबन 8 महीने की फ़ीमेल है, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत फ़ीमेल है। फेस चेक करें, गुलाबी में, तेल भी बहुत ज़बरदस्त है। ये ऑन डिमांड मंगवाई थी। कोई और भाई दोस्त इस तरह की लॉन्ग टेल की फ़ीमेल मंगवाना चाहे, कजले, मुंदरे, तुर्की, सूडानी, कोई भी चीज़, तो नवीद भाई को याद रखें। नंबर है 03324046 356। लोकेशन मलिर खोगरा पार, 1 नंबर डाकखाना।